सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एंड अभी हम लोग जा रहे हैं अपनी आरसी का जो टायर चेंज कराने जा रहे हैं। एंड देख सकते हैं यहाँ पर जो स्पीडोमीटर में कुछ दिख ही नहीं रहा है, पूरा ब्लैंक है यार। तो पता नहीं क्यों, आई थिंक मेरे ख्याल से इसका जो बैटरी इशू है तो उसी रीजन ये जल नहीं रहा है। तो पता नहीं, मुझे चेक करते हैं। अरे ये बच्ची सब भी यार, काफ़ी दिनों के बाद आरसी चला रहे तो यार काफ़ी मज़ा भी आ रहा है। चचा अपनी बाइक में जो पीछे में आप नंबर प्लेट लगी नहीं हुई है तो उसको भी इंस्टॉल कराते हैं। एंड जो नंबर प्लेट है उसको हम कैरी किए हुए हैं। तो यार हमको तो से डर लग रहा है, वहाँ पर ट्रैफिक है ना, वहाँ पर चेकिंग ना चल रहा है। तो ये रही शॉप, यहाँ पर अभी टायर अपना लगवाते हैं। अभी जो अपनी आरसी में टायर लग चुकी है एंड अभी हम लोग जा रहे हैं अपना नंबर प्लेट लगवाने जा रहे हैं यार। तो यार अपने को बस यहाँ से लेना ही यूटर्न। तो भाई अभी देख सकते हैं हम लोग यहाँ ट्रैफिक वाले में आ गए, जो कि यहाँ पर कैमरा सब लगा हुआ है। भाई अपने को तो डर है, अपना जो नंबर प्लेट लगा नहीं पीछे में, तो भाई चलान ना काट दे यार। एंड ये रही गली। तो अपने को बस यहाँ से टेल लेना है एंड अपना जो नंबर प्लेट लगवाना है यार। सॉरी भाई, वो टेल लगाना था। तो अभी हम लोग जा रहे हैं रिंग रोड साइड एंड आप लोग को वहाँ दिखाते हैं यार टायर कैसे है।
एंड भैया आप लोग को बता दूं कि ये आगे में लगा हुआ है अल्फा H1, जो कि इसका साइज़ है 110/70। शायद आप लोग को ठीक से दिख नहीं रहा होगा, अभी अंदर होने जा रही है ना तो। और पीछे में लगा हुआ आपका H1, जो कि इसका 150 साइज़ है। एंड भाई देख सकते अपनी जो बाइक है गंदी है, उसको थोड़ा अवॉइड करना यार। कोई नहीं, हम लोग कल इसको क्लीन कर लेंगे। Perfect.